दोस्तों, दिन भर की कामकाज और थकने के बाद रात को जब आप लेटते हैं तो सोने का मज़ा कुछ और ही है। लेकिन उस वक्त आपका पार्टनर अगर खर्राटे लेने लगे तो सारा मज़ा किरकिराई हो जाता है। फिर आप समझ नहीं पाते कि खुद सोएं या साथी को उठा दे। खर्राटा लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब ये बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। तो चलिए दोस्तों, घरेलू नुस्खों से आपको ऐसी चीज़ बताई जाएगी जिसके द्वारा खर्राटे कम करने का आसान सा नुस्खा मिल सके। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम पे सब्सक्राइब करें फिट इंडिया को और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको लेना है शहद और टर्मरिक यानी कि हल्दी। अब 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच हल्दी को एक गिलास गर्म पानी के अंदर मिक्स कर लेना है। और 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच हल्दी में गर्म पानी मिक्स कर लेना है। याद रहे दोस्तों, पानी गर्म ही होना चाहिए। इनको मिक्स करके इसका सेवन करें दिन में 3 से 4 मरतबा। जी हाँ दोस्तों, दिन में 3 से 4 मरतबा करेंगे तो 60 से 70% खर्राटे कम हो जाएंगे। अगर आपका सेवन लगातार करते रहेंगे तो मुख्य रूप से खर्राटे ख़त्म हो जाएंगे आपके शरीर के अंदर से, आपके गले के अंदर से। तो दोस्तों, खर्राटे एक आम समस्या है, लेकिन ये खर्राटे बार बार आने की वजह सांस की नली में रुकावट, कफ जम जाना, इसके अलावा सांस की नली में कुछ टिश्यू इकट्ठे हो जाते हैं जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ होती है और वो आवाज़ और वाइब्रेशन करती है। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच हल्दी और गर्म पानी, और इन तीनों को मिक्स करना है और पी जाना है। आप चाहें तो उसको रात में भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आसान सा नुस्खा। इसके अलावा आप चाहें तो लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, साइनस की समस्या में लहसुन का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। लहसुन में हीलिंग क्वालिटी होती है। ये ब्लॉकेज साफ़ करते हैं, सांस नली को बेहतर बनाते हैं, अच्छी चैन की नींद देते हैं। इसका इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। इसके अलावा आप चाहें तो ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल भी फ़ायदेमंद है। अगर आपको ये स्वाद अच्छा नहीं लगता हल्दी और शहद, तो आप ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल एक बहुत कारगर घरेलू उपाय है। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं उसके अंदर। ये भी श्वास नली की प्रक्रिया को सुचारू बनाए रखने में बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा चाहें तो इलायची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इलायची भी श्वसन तंत्र को खोलने का काम करती है। इसमें सांस लेने की प्रक्रिया सुगम होती है। सोने से पहले इलायची कुछ दाने गुनगुने पानी के साथ मिलाकर खा लें तो आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, खर्राटे को दूर करने के मैंने ये उपचार बताए। तो दोस्तों, ये उपचार आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं। आप चाहें तो हल्दी का और शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं, इलायची, ऑलिव ऑयल और लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके द्वारा आप खर्राटे को ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत नॉर्मल सी चीज़ थी। आपको घर बैठे घरेलू उपचार करना है और हमारी वीडियो बनती है घरेलू उपचार के लिए। तो आपको वीडियो कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा और क्या है खर्राटे ख़त्म करने की दूसरी प्रक्रियाएं और उपचार या उपाय, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको जो कुछ सुझाव हैं हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, करीबी मित्र, रिश्तेदारों में। तो दोस्तों, नेक्स्ट टाइम आपके साथ जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।